हेलो दोस्तों, मेडिको मास्टर यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। और आज हम आपको इस वीडियो में डायरिफाइलिन टैबलेट के फ़ायदे, उपयोग और उसके दुष्प्रभाव के बारे में बताने वाले हैं। वीडियो देखने से पहले सब्सक्राइब करें अपने यूट्यूब चैनल मेडिको मास्टर को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए। डायरिफाइलिन टैबलेट का यूज़ अस्थमा और सांस से जुड़ी सभी प्रॉब्लम्स के अंदर किया जाता है। जब किसी व्यक्ति को सांस लेने में दिक्कत हो, घबराहट हो, सांस की कमी हो, सीने में जकड़न हो और सांस लेने में दिक्कत हो, तब डायरिफाइलिन टैबलेट का यूज़ किया जाता है। डायरिफाइलिन टैबलेट कॉम्पोजिशन। डायरिफाइलिन टैबलेट में इटोफाइलिन और थियोफाइलिन सोल्ट होता है, जो ज़ीडस कैडिला कंपनी द्वारा बनाया जाता है। डायरिफाइलिन टैबलेट यूजेस एंड इट्स बेनिफिट्स। डायरिफाइलिन टैबलेट को किन किन बीमारियों में यूज़ किया जाता है, अब उसके बारे में जान लेते हैं। अस्थमा। यदि किसी व्यक्ति को अस्थमा है, जिसे हिंदी में दमा बोलते हैं, जिसमें व्यक्ति को सांस लेने में दिक्कत होती है और उसकी चेस्ट में कंजेशन हो जाता है, तो इस तरह की बीमारी में डायरिफाइलिन टैबलेट को दिया जाता है। COPD, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पुल्मोनरी डिसीज। यदि किसी व्यक्ति को COPD डिसीज हो जाती है, जिसमें पेशेंट के लंग्स में स्वेलिंग हो जाती है और बार बार खांसी आती है और सांस लेने में परेशानी होती है और चेस्ट में बहुत पेन होता है, तो इस तरह की बीमारी में डायरिफाइलिन टैबलेट डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है। ब्रोंकोस्पासम। यदि किसी व्यक्ति को ब्रोंकोस्पासम डिसीज है, जिसमें व्यक्ति को सांस लेने में गड़गड़ाहट की आवाज़ आती है, तो इस तरह की बीमारी में डायरिफाइलिन टैबलेट डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है। शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ में भी इस मेडिसिन को डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है। लंग्स एम्फाइसीमा। यदि किसी व्यक्ति को लंग्स एम्फाइसीमा जैसी बीमारी है, तो इस बीमारी में लंग्स में प्रॉपर ऑक्सीजन सप्लाई नहीं हो पाती है, जिसकी वजह से सांस लेने में दिक्कत हो जाती है, तो इस तरह की बीमारी में भी डायरिफाइलिन टैबलेट डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है। डायरिफाइलिन टैबलेट साइड इफ़ेक्ट। वैसे तो डायरिफाइलिन टैबलेट के कोई खास साइड इफ़ेक्ट्स नहीं हैं, पर किसी किसी पेशेंट्स में इसके साइड इफ़ेक्ट नज़र आते हैं, जैसे कि थ्रोट इरिटेशन, गले में जलन होना, हेडेक, सर में दर्द होना, नर्वसनेस, घबराहट, वोमिटिंग, उल्टी। अगर इस तरह का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नज़र आए तो तुरंत अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें और इस मेडिसिन को डॉक्टर के प्रिस्क्राइब करने पर ही यूज़ करें।